السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي ربي زدني علما ربي زدني فهما تمام قسم کی تعریف و توصیف حمد و ثنا کبریائی اور بزرگی کے تمام پاکیزہ کلمات اللہ وحدہ لا شریک کی ذات کے واسطے خاص ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے آخری نبی، نبیوں کے امام، سرتاج الرسل، ختم الرسل حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس و طہر پر لا تعداد بے شمار درود و سلام ہوں۔ اللہ رب العزت نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کر مبعوث فرمایا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے بندوں کو اللہ کا پیغام اس طرح پہنچایا جس طرح پہنچانے کا حق تھا۔ معزز ناظرین، آج 11 رمضان المبارک ہے، اور آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے حقوق اللہ۔ اس میں ہم دو چیزیں ذکر کریں گے، بندوں کے ذمے جو اللہ کے حقوق ہیں اور اللہ کے ذمے جو بندوں کے حقوق ہیں۔ انشاءاللہ ان دونوں موضوعات پر ہم انشاءاللہ گفتگو کریں گے، لیکن سبق شروع کرنے سے پہلے ہم اپنا آج کا معلم القرآن کا سبق اس کے اوپر ایک نظر ڈالتے ہیں، اور سبق نمبر 11 شروع کرنے سے بھی پہلے ہم آپ کے سامنے گزشتہ سبق یعنی سبق نمبر 10 کا خلاصہ رکھنا چاہیں گے کہ سبق نمبر 10 میں ہم نے کل ملا کر دو علامات پڑھی تھیں، یا ساکن اور نون الف زبر نا۔ یا ساکن جب اسم کے ساتھ آتی ہے تو اس کا ترجمہ میرا، میری، میرے، یا اپنا، اپنی، اپنے کیا جاتا ہے، اور یا ساکن جب افعال کے ساتھ آتی ہے تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ یا اور اس فعل کے درمیان نون زیرنی کا اضافہ کرتے ہیں اور ترجمہ مجھے کیا جاتا ہے، اور یا ساکن جب حروف کے ساتھ آتی ہے تو ترجمہ میں، مجھ، میرے کیا جاتا ہے۔ اسی طرح نون الف زبر نا جب اسم کے ساتھ آتا ہے تو اس کا ترجمہ ہمارا، ہماری، ہمارے، یا اپنا، اپنی، اپنے کیا جاتا ہے، اور نون الف زبر نا جب فعل کے ساتھ آئے تو اس کے استعمال کی دو صورتیں ہیں۔ اس کی پہلی صورت یہ ہے کہ نون علی زبر نا فعل کے آخر میں ہو اور اس سے پہلے جزم ہو تو ترجمہ ہم نے کیا جاتا ہے۔ اگر نون علی زبر نا فعل کے آخر میں آئے اور اس سے پہلے زبر یا زیر ہو تو ترجمہ ہمیں کیا جاتا ہے۔ اسی طرح نون علی زبر نا جب حروف کے ساتھ آئے تو ترجمہ ہم یا ہماری کیا جاتا ہے۔ تو معزز ناظرین، اب ہم بڑھتے ہیں اپنے آج کے معلم القرآن کے سبق یعنی سبق نمبر 11 کی جانب۔ سبق نمبر 11 میں دو علامات ہیں، الف نون، نون کے نیچے زیر، یا نون، نون کے نیچے زیر۔ ان دو علامتوں کو انشاءاللہ الرحمن اب ہم پڑھیں گے۔ یہ جو دونوں علامتیں ہیں یہ الفاظ کے آخر میں کسی چیز کے تعداد میں دو ہونے پر دلالت کرتی ہیں۔ الف نون اور یا نون یہ دونوں علامتیں ہمیشہ الفاظ کے آخر میں آتی ہیں اور کسی چیز کے تعداد میں دو ہونے پر دلالت کرتی ہیں۔
ये जो अलिफ नून है, ये अलामत इस्म और फेल दोनों के आखिर में आती है, और या नून सिर्फ इस्मों के आखिर में आती है, और इन दोनों अलामतों का नून जो है हमेशा जेर वाला होता है। इसकी हम मिसालों से बात को समझने की कोशिश करेंगे। मिसाल के तौर पर अलिफ नून या नून जब इस्म के आखिर में आएंगे उसकी मिसाल क्या है, जैसे जन्नतानी, दो बाग। जन्नत के आखिर में अलिफ ता लग गया है तो जन्नतुन, एक बाग, जन्नतानी, दो बाग। रजुलैनी या नून, रजुलुन, एक आदमी, रजुलैनी, दो आदमी। तौइफतानी, दो गुरुह। बहरानी, दो समंदर। आईनैनी, दो आंखें। बुरहानानी, दो दलीलें। मुस्लिमैनी, दो मुसलमान। साहिरानी, दो जादूगर। तो अब अगर हमने साहिर कहते तो एक जादूगर, साहिरानी, दो जादूगर। अब जो अलिफ नून है ये सिर्फ अफ़आल के साथ आती है। इसको देखें, युअल्लिमानी, वो दोनों सिखाते हैं। तुकज़्ज़िबानी, तुम दोनों झुठलाते हो। यल्तकियानी, वो दोनों मिलते हैं। फयुक़सिमानी, बस वो दोनों कस्में खाते हैं। यबगियानी, वो दोनों तजावज करते हैं। यसजूदानी, वो दोनों सजदा करते हैं। यहकुमानी, वो दोनों फैसला करते हैं। ताजरियानी, दोनों जारी हैं। तो जो अलिफ नून है ये सिर्फ अफ़आल के आखिर में आती है। तो ये था हमारा आज का मुख्तसर सबक। लेकिन इसमें एक चीज़ जो नोट के तौर पर समझने वाली है वो ये है कि ये जो अलिफ नून है और या नून है, इसके बारे में हमने पढ़ा कि ये तादाद में दो होने को बयान करने के लिए आते हैं, लेकिन कभी कभार अलिफ नून और या नून की बजाय अकेला अलिफ भी तादाद में दो होने को जाहिर करता है। उसकी मिसाल भी देखें, जैसे कौला, उन दो ने कहा। इज़हबा, तुम दोनों जाओ। नसिया, वो दोनों भूल गए। राकीबा, वो दोनों सवार हुए। देखें ये चार कलिमात हैं, इन चारों के आखिर में अलिफ है। अलिफ नून और या नून के अलावा अकेला अलिफ भी तादाद में दो होने को जाहिर करता है। जैसे फकूला, पस तुम दोनों कहो। वजदा, उन दोनों ने पाया। फन तलाका, पस वो दोनों निकले। ला तखाफा, तुम दोनों मत डरो। ये था हमारा आज का सबक। इसके खुलासे पर एक नज़र डालेंगे कि आज के सबक में हमने कुल मिलाकर दो अलामात पढ़ी, अलिफ नून, नून के नीचे ज़ेर, या नून, नून के नीचे ज़ेर। ये दोनों अलामतें अल्फाज के आखिर में किसी चीज़ के तादाद में दो होने पर दलालत करती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सबक नंबर 11 जो है वो भी तकमील को पहुंचा। इसके साथ हमारे 11 सबक अल्लाह की तौफीक से मुकम्मल हो चुके हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के सेगमेंट की जानिब। 11 रमज़ानुल मुबारक है और आज हमने हुकूकुल्लाह इसको डिस्कस करना है। इसमें हमने बंदों के ज़िम्मे जो अल्लाह के हुकूक हैं और अल्लाह के ज़िम्मे जो बंदों के हुकूक हैं उनको डिस्कस करेंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, सबक शुरू करने से पहले एक बात वो आप मलहूज रखें, ये जो मौजू है आज का हुकूकुल्लाह, अल्लाह के हक, अल्लाह के हुकूक, ये किस कदर ज़रूरी है कि अल्लाह के बंदों को अपने मालिक का, अपने खालिक के हुकूक का पता होना चाहिए।
और फिर हमें अपने उन हुकूक का भी पता होना चाहिए जो हमारे अल्लाह ताला के जिम्मे है। और अल्लाह ताला चूंकि रहमान है, रहीम है, अल्लाह सुबहाना हुआ ताला अपने बंदों पर अपने जूदो करम की बारिश बरसाते रहते हैं। अगर कमी होती है, कोताही होती है, तो वो हमारे तरफ से होती है कि हम अल्लाह के हुकूक को ला इल्मी में या जानते बूझते हुए किसी ना किसी तरीके से फरामोश कर देते हैं। तो रमज़ानुल मुबारक की इन बाबरकत घड़ियों में, रमज़ानुल मुबारक की इन बाबरकत साआत में, रमज़ानुल मुबारक की इन रहमतों और बरकतों के माहौल में हमने इस मौजू को समझना है, अल्लाह के हुकूक। अल्लाह के हुकूक क्या है? देखें, आज पूरी दुनिया में लोग लोगों के हुकूक की बात करते हैं, इंसानों के हुकूक का तज़करा होता है, जानवरों के हुकूक का तज़करा होता है, आबी हयात के हुकूक का तज़करा होता है, हुकूक निस्वा के अलंबरदार जमातें ख़वातीन अपने अपने हुकूक की बात करती हैं। तो ऐसे आलम में अल्लाह के हक की बात करना, अल्लाह के हुकूक की बात करना, अल्लाह ने किताबुल्लाह में वैसे तो शिकवा भी किया है, वमा कदरुल्लाह हक कदरिही, ये लोगों ने मेरी कदर ही नहीं की उस तरह जिस तरह मेरी कदर करने का हक है। तो मेरे अजीजों, हमें जब अंदाजा हो जाए, हमें जब ये मालूम हो जाए कि अल्लाह के हमारे जिम्मे क्या हकूक हैं, और फिर हम उन हकूक को बजा लाएं, हम उन हकूक की बजावरी में अपना वक्त सर्फ करें, अपने आप को सर्फ करें, तो जब हम अल्लाह के हक अदा करें तो फिर आप अंदाजा करें उस बात का कि वो मालिक जो अपने ना मानने वालों पर भी अपने कर्म की बारिशें बरसा रहा है, तो जब हम उस अल्लाह के हुकूक अदा कर देंगे, उसके हुकूक की बजावरी लाएंगे, फिर उसकी इनायत के क्या कहने, उसकी कर्म गुस्तरी के क्या कहने, उसकी रहमत के क्या कहने, उसकी बरकत के क्या कहने, उसकी इनायत के क्या कहने, और उसकी रहमत और शफकत के क्या कहने। तो इस मौजू को समझने के लिए हमने सूरतुल अंबिया आया नंबर 25 का इंतखाब किया है। तो पहले हम उस आया मुबारका का उसकी तिलावत करते हैं, फिर इंशाअल्लाह रहमान हम उसका तर्जमा करेंगे और फिर इस मौजू को आगे अपने तकमील की जानिब हम बढ़ जाएंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أنه لا إله إلا أنا فاعبدون। अब हम इसका लफ्जी तर्जमा करते हैं, वाओ का तर्जमा और मा का तर्जमा नहीं। अरसलना, हमने भेजा, और नहीं हमने भेजा, मिन कबली का आपसे पहले, मिर रसूलिन कोई रसूल, इल्ला मगर, नूही हम वही करते थे, इलैही उस रसूल की तरफ। क्या वही करते थे? अन्नहु, कि बेशक ये हकीकत है, कि बेशक ये हकीकत है, ला इलाहा कोई माबूद नहीं है, इल्ला मगर, आना मैं यानी अल्लाह सुबहानहु व ताला ही माबूद बरहक है। सो अब क्या करो? फाबूदून, सो तुम सब मेरी इबादत करो। गोया अल्लाह सुबहानहु व ताला ने जितने भी रसूल भेजे, उन सारे रसूलों की बेसत का जो मकसद वहीद था, जो वाहिर एजेंडा था, वो लोगों को ये कहना था, लोगों को ये बताना था, लोगों को ये बावर करवाना था, लोगों तक ये ऐलान कर देना था,
लोगों को ये बात पहुंचा देना था कि लोगों बेशक ये हकीकत है, इस कायनात की सबसे बड़ी हकीकत ये है, सबसे बड़ी सच्चाई ये है, सबसे बड़ी बात ये है कि इस कायनात की सबसे बड़ी हकीकत ये है कि अल्लाह के अलावा और कोई माबूद बरहक नहीं है। अल्लाह एक है, वहदहु ला शरीक है, उसी की जात इबादत के लायक है। सो लोगो, तुम सारे इंसानों से नाते तोड़कर, अपने झूठे माबूदों से नाते तोड़कर एक अल्लाह की इबादत की तरफ आ जाओ। अब जिस अल्लाह की इबादत की दावत देने के लिए अल्लाह ने अपने नबी भेजे, उन नबियों ने आकर अल्लाह का तारुफ भी करवाया, अल्लाह के हकूक भी बयान किए कि अब हमने जो अल्लाह की इबादत करनी है, तो फिर उस मालिक का हम पर हक क्या है, उस मालिक का हक क्या है। एक बड़ा जुमला मशहूर है हमारे यहां पंजाबी में, वो कहते हैं साडा हक एथे रख, यानी लोग अपने हकूक से आशना हैं। मेरे अजीजों, कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमने अपने पैदा करने वाले रब, अपने मालिक, अपने खालिक, अपने दाता, अपने परवरदिगार, अपने रब्बुल आलमीन, अपने इलाहुल आलमीन, अपने हयुन कयूम अल्लाह, रहमानुर रहीम अल्लाह, अलीमुम बिजातिस सुदूर अल्लाह, हमने उसके हकूक से ना सिर्फ आगाही हासिल करने में कोताही की है, बल्कि हमने तो ऐसा तो नहीं कहीं कि अल्लाह के हकूक को बजा लाने में भी हम गफलत का शिकार हो गए। सो इसलिए आज का मौजू, ये अल्लाह के हकूक जो बंदों पर हैं और जो बंदों के हकूक अल्लाह पर हैं, उसको समझने की जरूरत है। और इसको समझाने के लिए अल्लाह सुबहान व तआला ने किताबुल्लाह में सूरह अल आराफ में एक और मुकाम पर इरशाद फरमाया, पूछा अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? अल्लाहु अकबर, हाँ मेरे मालिक, तू ही हमारा रब है। कालू बला, तो सब ने क्या बोला, तू ही हमारा रब है। तो वो जो हमारा रब है, हमारा खालिक है, जो हमारा मालिक है, उसके हकूक को समझना। आपके सामने एक हदीस बयान करना चाहता हूं, और इस हदीस को बयान किया है सैयदना मुआज़ इब्ने जबल रजी अल्लाह अन्हु वर्जा ने। वो कहते हैं एक दफा का जिक्र है कि मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे बैठा हुआ था, सवारी पर, ऊंट पर, खच्चर पर, घोड़े पर। लैस बैनी व बैनहु इल्ला आखिरतुर रहल, मेरे दरमियान और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान वो जो जीन होती, वो जो काठी होती है, वही उसका वो दस्ता था और कुछ नहीं था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, या मुआज़ इब्न जबल, ए मुआज़ इब्न जबल। तो सैयदना मुआज़ कहते, मैंने कहा लबैक रसूल अल्लाह व सादैक, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं हाजिर, आप हुक्म करें, मैं हमतन गोश होकर, मैं सरापा समात बनकर आपकी बात सुनने के लिए तैयार और आमादा हूं, आप इरशाद फरमाइए। आप इस हदीस का जरा मजा लें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी पर बैठे हैं, आपके पीछे सैयदना मुआज़ बिन जबल हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना मुआज़ को मुखातिब करते हैं, सैयदना मुआज़ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहब्बत से, इताअत से, फरमाबरदारी से, आजिज़ी से, इनकसारी से बड़ी मोहब्बत से जवाब देते हैं। क्या कहते हैं, लब्बैका लब्बई का या रसूल अल्लाह व सादैक, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं हाजिर, मैं फरमा बरदार, मैं हमतन गोश, मैं आपकी बात सुनने के लिए तैयार। सुम्मा सार साअतन, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ देर के लिए खामोश हो जाते और फिर क्या इरशाद फरमाते, या मुआज़, ए मुआज़। सैयदना मुआज़ इब्ने जबल फिर कहते हैं मैंने कहा लब्बई का रसूल अल्लाह व सादैक, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं हाजिर हूं, आप हुक्म कीजिए, मैं सर तस्लीम खम किए हुए हूं, आप इरशाद फरमाइए। आप फिर खामोश हो गए। गोया बात इतनी अहम है कि आपने उनकी तवज्जो अपनी जानिब पूरी तरह मबजूल करवाई और फिर कहा, थोड़ी देर के लिए खामोश हो गए, फिर तीसरी मरतबा कहा, या मुआज़, ए मुआज़। सैयदना मुआज़ कहते हैं मैंने फिर सरापा इताअत बनकर मैंने कहा लब्बैक या रसूल अल्लाह व सादैक, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं हाजिर हूं,
मैं आपका इताअत गुजार हूँ, मैं आपका फरमा बरदार हूँ, मैं सरापा समात हूँ, आप इरशाद फरमाइए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ुबान अक़दस को जो जुम्बश दी, जो कौसर व तस्नीम से धुले हुए अल्फाज आपकी ज़ुबान अतहर से निकले, वो क्या था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, हल तदरी मा हक्कुल्लाह अला इबादी, क्या तुम जानते हो अल्लाह का उसके बंदों पर क्या हक है? ये मेरे नबी ने तालीम दी है। ये जो आज मौजू छेड़ा है हमने, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खालिसतन तालीमात पर मबनी। तीन मर्तबा सैयदना मुआज़ इब्ने जबल को मुखातिब किया, जब पूरी तरह वो हमतन गोश होकर सरापा समात बन गए, तो फिर कहा, तुम्हें मालूम है अल्लाह का बंदों पर क्या हक है? तो सैयदना मुआज़ इब्ने जबल फरमाते हैं, मैंने कहा, अल्लाह व रसूलुहु आलम, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। तो आगे से रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हक्कुल्लाहि अला इबादी, अल्लाह का जो हक है उसके बंदों पर वो ये है, अन याबुदूहु, कि वो उसकी बंदगी करें, वो उसकी इबादत करें, वो उसको पुकारें, वो उससे दुआएं करें, अपनी जबीन न्याज को उसकी बारगाह में झुका दिया करें, अपने हाथों को उसकी बारगाह में दुआ के लिए उठा दिया करें, और अपने सवाल उसकी बारगाह में रख दिया करें, अपनी मन्नतें मुरादें, अपनी हाजतें उम्मीदें, अपनी मुश्किल कुशाइयाँ, अपनी आरजुएं तमन्नाएं, अलगर्ज अपनी हर किस्म की हाजत वो अल्लाह की बारगाह में रखें, अलगर्ज जिसको इबादत का नाम दिया जा सकता है, उन्हें चाहिए कि वो अल्लाह की इबादत करें। और दूसरा क्या फरमाया, वला युशरिकू बिही शैया, और अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराएं। अल्लाह सुबहानहु व तआला के साथ ना उसकी जात में, ना उसकी बात में, ना उसकी सिफात में, ना उसकी तौहीद उलूहियत में, ना तौहीद रुबूबियत में, ना अल्लाह जैसा कोई है, ना उसकी सिफात जैसी किसी की सिफात हैं। वो एक है, वो अकेला है, वो वहदहू ला शरीक है, वही बिगड़ी बनाने वाला है, वही बेटे बेटियां देने वाला है, वही मुश्किलें हल करने वाला है, वही बिगड़ी बनाने वाला है, वही कश्ती पार लगाने वाला है, वही इज्जतों का मालिक है। अलगर्स कुलिल्लाहुम्मा मालिक अल्मुल्क तुतिल मुल्क मन तशाउ व तंजिउल मुल्क मिम्मन तशाउ व तुइज्जु मन तशाउ व तुजिल्लु मन तशाउ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। तो इंसानों को चाहिए कि वो बारगाह इलाही में आया करें, अपनी जबीन नियाज को झुकाया करें, अपने दस्ते सवाल को उसकी बारगाह में फैलाया करें, अपनी खाली झोलियों को उठाया करें, और अपनी मुरादों से अपनी झोलियों को भर कर ले जाया करें। यह है अल्लाह का हक जो बंदों के ऊपर है, कि उसकी इबादत की जाए, उसके साथ किसी को शरीक न ठहराया जाए। और फिर सुम्मसारसाअतन, आप फिर कुछ लम्हे के लिए खामोश हो गए, और फिर इरशाद फरमाया, या मुआज़ इब्न जबल, ए मुआज़ इब्न जबल। आगे से सैयदना मुआज़ इब्न जबल ने क्या कहा, लब्बैक रसूल अल्लाह व सअदैक, मैं हाजिर या रसूल्ला, मैं हाजिर हूं या रसूल्ला, फिर इरशाद फरमाई। तो आगे से क्या फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हल तदरी मा हक्कुल इबादी अला अल्लाह इज़ा फअलूहु, ए मुआज़ तुम्हें मालूम है मा हक्कुल इबादी अला अल्लाह, फिर बंदों का अल्लाह पर क्या हक है जब बंदे ये काम करें, उसकी बंदगी का, उसकी इबादत का, उसकी परस्तश का, उसको मानने का, उसकी इबादत का, उसको पुकारने का, जब बंदे अपना ये काम कर चुके हैं, तो फिर पता है बंदों का अल्लाह पर क्या हक है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा, सैयदना मुआज़ इब्ने जबल कहते हैं, मैंने कहा, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। तो रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, हक्कुल इबादी अलल्लाह, वो बंदे जो अल्लाह की बंदगी करें, वो बंदे जो अल्लाह की इबादत करें, वो बंदे जो अल्लाह की फरमाबरदारी करें, वो बंदे जो अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द कर दें,
फिर उनका हक उनके अल्लाह के जिम्मे ये है, अल्लाह युअज़्ज़िबहुम, कि अल्लाह उन्हें अजाब ना दे, अल्लाह उन्हें अजाब ना दे। मेरे अजीजो, मेरे भाइयों, बहनों, बुजुर्गो, मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन और नाज़िरात, जहां तक आवाज जा रही है, आप इस हदीस के आखिरी लफ्ज़ को गौर से समझने की कोशिश करें। फिर अल्लाह के ऊपर बंदों का हक ये बनता है कि बंदे जो अल्लाह का हक अदा कर चुके हूं, बंदे जो अल्लाह की बंदगी को बजा ला चुके हूं, बंदे जो इताअत और फरमा बरदारी में ये ऐलान कर चुके हूं, इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और बंदे इसका हक अदा कर चुके हूं, अत्तहियातु लिल्लाहि व सलावातु व तय्यिबातु, बंदे ये ऐलान कर चुके हूं, अल्लाह तू अकेला है, तू बिगड़ी बनाने वाला, तू मुश्किल कुशा, तू हाजित रवा, तू बेटे बेटियां देने वाला, तू खोटी किस्मत खरी करने वाला, तू कश्ती को पार लगाने वाला, तेरे अलावा हमारा कोई नहीं है। वा अलल्लाही फलियतवक्कलिल मुमिनून, और अल्लाह पर मोमिन तवक्कल करें, अल्लाह पर भरोसा करें, उसी की इबादत और बंदगी करें। तो फिर अल्लाह क्या करते हैं, अल्लाह युअज़्ज़िबहुम, फिर अल्लाह अपने बंदों को अजाबों से दो चार नहीं करता। देखें, कहीं ना कहीं कोई गलती तो हुई है, कहीं ना कहीं कोई कोताही तो हुई है, इसलिए आइए अल्लाह के हक को पहचानिए। अल्लाह के बंदो, अल्लाह के हक को पहचानो, अल्लाह का हक उसकी इबादत है, अल्लाह का हक उसकी इताअत है, अल्लाह का हक उसकी बंदगी है, अल्लाह का हक उसको पुकारना है, अल्लाह का हक अल्लाह से सवाल करना है, अल्लाह का हक अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाना है, अल्लाह के आगे मुनाजात करना है, ये अल्लाह का हक है। सोचिए, गौर कीजिए, कहीं ऐसा तो नहीं हुआ कि हमने अल्लाह का यह हक जानते हुए ना जानते हुए बंदों को, जिंदों को, मुर्दों को कहीं तफवीज तो नहीं कर दिया। अगर ऐसा है तो आइए अल्लाह के हक को पहचान कर अल्लाह की बंदगी की तरफ आइए। और ये जो हमारे ऊपर आज वबा की कैफियत है, ये जो अजाब की कैफियत है, इसको भी मलहूज रखें और फिर सोचें। सोचने का मुकाम है कि मेरे मालिक, क्या माजरा हो गया है, क्या बात हो गया है, तेरी बंदगी भी बजा ला रहे हैं, तेरी इबादत भी कर रहे हैं, तेरी नमाज भी पढ़ रहे हैं, तेरे हज और उम्रे भी हमने बहुत किए हैं, तेरी मखलूक की खिदमत भी बहुत की है, मेरे मालिक फिर गड़बड़ कहाँ है, फिर खराबी कहाँ है, अल्लाह जी आप हमसे नाराज क्यों हैं। इसको सोचिए, इसको हल कीजिए, इस उलझी हुई गुत्थी को सुलझाइए। और इसको सुलझाने का एक तरीका है, एक शॉर्ट वर्जन है कि हम रोजे से हैं, और रोजे में अल्लाह की बारगाह में आकर अपनी आंखों से आंसू बहाकर अपने दिलों की बंजर जमीन को आबाद करके अल्लाह के सामने सरेंडर कर दें। ए मेरे मौला, हम कमजोर हैं, तू ताकतवर है, ए ताकतों के मालिक अल्लाह। जिस तरह सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम ने कहा, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका, ए अल्लाह तेरे अलावा कोई इलाह नहीं है, तू पाक है, इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, मुझसे जुल्म हुआ, मुझसे गलती हुई, और मैं ये दुआ पढूं, रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ्सी, ए अल्लाह मैंने अपने ऊपर बड़ा जुल्म कर लिया, रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ्सी ज़ुल्मन कसीरा, बहुत बड़ा जुल्म कर लिया। आए तो सही, अल्लाह की बारगाह में अपने आप को झुकाएं तो सही, अपने आप को रुलाएं तो सही, अपने आप को थकाएं तो सही, अपने आप को तड़पाएं तो सही, अपनी आंखों से आंसू बहाएं तो सही। अल्लाह सुबहानहु व तआला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदे की आंखों से नदामत का आंसू निकलता है, वह आंसू जमीन पर बाद में गिरता है, अल्लाह उसके गुनाहों पर रहमत का कलम पहले फेर देते हैं। तो कहीं ना कहीं इसको देखिए, इसको डिग आउट कीजिए, इसका हल कीजिए, और इसको, इस मसले को समझने की कोशिश कीजिए। अल्लाहु अकबर। और फिर वो मशहूर हदीस जिसे हदीसे जिब्रील कहा जाता है, उसको मुख्तसरन मैं अर्ज करता हूं, बड़ी लंबी है, कि सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला बयान फरमाते हैं, एक दफा हम बारगाहे रिसालत में बैठे थे, एक आदमी आया, उस आदमी को हम में से कोई जानता नहीं था, उस आदमी ने सफेद लिबास पहना हुआ था, घने स्याह उसके बाल थे, उस पर सफर के कोई आसार भी नमूदार नहीं थे। वो आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उसने जानों में तलम्मुस ऐसे तय कर दिए, ऐसे जैसे हम तशहुद में बैठते हैं, ऐसे बैठ गया। वबाजा कफ़ैही अला फ़ख़िज़ैही,
और उसने ऐसे अपने दोनों हाथ अपनी टांगों के ऊपर रख लिए और कहने लगा, या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखबिरनी अनिल इस्लाम, मुझे इस्लाम के बारे में बताइए कि इस्लाम क्या होता है। ये वैसे तो जब हमारी क्लास होती हम सवाल करते थे इस पर, लोग बताएं कि इस्लाम क्या होता है। आप अपने आप से सोचें, पूछें, अपने घर में डिस्कस करें, कि अपने बच्चों से पूछें, अपनी बीवी से पूछें, अपने पेरेंट्स से पूछें, अपनी औलाद से पूछें, अपने भाइयों से पूछें, कि भाई बताओ तो सही आपको इस्लाम का पता है, इस्लाम किसे कहते हैं। अल्लाह अकबर। वो इस्लाम जो सलामती का दीन है, वो इस्लाम जिसे कबूल करके बंदा अल्लाह की इबादत में दाखिल होता है, उस इस्लाम की डेफिनेशन क्या है, उस इस्लाम की तारीफ क्या है। फ़क़ाल रसूलुल्लाह, ये वो तारीफ है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की। फरमाए, इस्लाम पांच चीजों का नाम है। अल इस्लाम अन तशहद अल्लाह इलाह अन तशहद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। पहली बात यह है कि तू गवाही दे कि अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। शहादतैन, तौहीद और रिसालत की गवाही। नंबर दो, नमाज कायम करना। नंबर तीन, ज़कात अदा करना। नंबर चार, रमजान के रोजे रखना। और नंबर पांच, अगर तौफीक हो तो, इस्तेआत हो तो, बैतुल्ला का हज करना। अब ये फाइव पिलर्स ऑफ इस्लाम हैं, इस्लाम के पांच बुनियादी अरकान हैं। ये सिर्फ कह देना काफी नहीं है। वो इकबाल ने बड़ी शानदार बात की थी ना, ये जुबान से कह भी दिया ला इला तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। ये हर एक बात अपने अंदर बहुत बड़ा माना और मफहूम रखती है कि मैं ये गवाही दूं, मैं ये कहूं, मेरे ऊपर हालात जैसे भी हूं, मेरे मसाइल जैसे भी हूं, मेरे मामलात जितने मर्जी खराब हूं, लेकिन मैं अल्लाह की तौहीद पर ना कंप्रोमाइज करूं, ना अल्लाह की तौहीद पर सौदा करूं, ना अल्लाह की तौहीद पर कोई एग्रीमेंट करूं। मैं कहूं नहीं नहीं बस भाई, मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं है, और अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे नबी हैं, अल्लाह के आखिरी नबी हैं, आप पर नबूवत खत्म है। और फिर क्या पूछा, अखबिरनी यानी ईमान, मुझे ईमान के बारे में बताइए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ईमान की डेफिनेशन की, जो ईमान की तारीफ की, कहा अंतुमिन बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिरी व तुमिन बिल कद्री खैरिही व शर्रिही। वो छह अरकान इस्लाम गिनवा दिए, अल्लाह पर ईमान, उसके फरिश्तों पर ईमान, उसकी किताबों पर ईमान, उसके रसूलों पर ईमान, क़यामत के दिन पर ईमान, अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान। उस बंदे ने आगे से कहा, जी आपने सच कहा। फिर क्या पूछा, फ़अख़बिरनी अनिल एहसान, मुझे एहसान के बारे में बताइए, एहसान का मतलब क्या है। फरमाए, एहसान का मतलब ये है कि तू अल्लाह की इबादत करे और तू यूं महसूस करे का अन्नका तराहू, कि तू अल्लाह को देख रहा है, और अगर ऐसा ना हो सके तो ये तो तू जरूर महसूस करके तेरा अल्लाह तुझे देख रहा है। और फिर लंबी हदीस है, क़यामत के मुतल्लिक सवाल हुआ, और इसको हम स्किप करते हैं, हम अपने मौजू पर आते हैं। अब ये है कि ईमान लाने के बाद, अब ईमान है क्या चीज, जो अल्लाह पर हमने ईमान लाना है, जो अल्लाह का हक इबादत अदा करना है, तो इसको समझ लीजिए, जुबान से इकरार करना, जुबान से इकरार करना, फिर दिल से तस्दीक करना, अमल से साबित करके दिखा देना। जुबान से इकरार करना कि मैं अल्लाह को रब मानता हूं, मैं अल्लाह के नबी को अल्लाह का रसूल मानता हूं, फिर दिल से तस्दीक करना, और अमल से साबित कैसे होगा, कि जब अल्लाह के रास्ते में अल्लाह की हदूद को पमाल किया जा रहा हो, तो फिर मैं रुकावट बन जाऊं, मैं जिहाद करूं अल्लाह के रास्ते में अपने माल के साथ, अपनी जानों के साथ, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में। और इस आया मुबारका में अल्लाह सुबहानहु व तआला हमें हकीकी ईमान के बारे में बता रहे हैं कि हकीकी ईमान वाले वो होते हैं, इन्नल मुमिनीन ईमानन हक्कन हुमुल्लज़ीन सद्दकुल्लाहा व रसूला। सच्चे मोमिन वो होते हैं जो अल्लाह और उसके रसूल की तस्दीक करते हैं, वो कोई आए बाएं शाएं नहीं करते हैं, वो खत्मे नबूवत पर कोई तजलजुल का शिकार और तजब्जुब का शिकार नहीं होते हैं। वलम ये शुकू, वो शक में नहीं पड़ते। वलम नियता जलजलू, और वो तजलजुल का शिकार नहीं होते। वलम नियता रद्दादू, और वो तरद्दुद, वो चूंके चुनाचे भी नहीं करते।
وبذلوا انفسهم واموالهم للجهاد في سبيل الله, وہ اپنی جانوں کو بیچ دیتے ہیں, اپنے مالوں کو بیچ دیتے ہیں اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کے لیے, ورفعت شان الاسلام, اور اسلام کی رفعت اور بلندی کے لیے. اور یہی سچے مومن ہیں, یہی سچے مومن ہیں. ان کی 6 صفات ہیں, 6 اقسام ہیں. پہلی میں قسم بیان کر چکا ہوں, اللہ پر ایمان لانا. اللہ پر ایمان کا مطلب کیا ہے؟ کہ میں اس بات کا اعلان کروں کہ میرا اللہ, میرا خالق اللہ, ارض و سما, زمین و زمان کو بنانے والا, متین و مکان کو بنانے والا, چنین و چنا کو بنانے والا, وہ پھولوں میں خوشبو کو پیدا کرنے والا, وہ چڑیوں کو چہچہاہٹ عطا کرنے والا, وہ پھولوں میں خوشبو پیدا کرنے والا, وہ آسمانوں میں رنگت کو پیدا کرنے والا, وہ آسمانوں سے بارش برسانے والا, زمین سے اناج اگانے والا, وہ میرا مالک اللہ, لا الہ الا هو الحی القیوم, هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادتی, هو الرحمن الرحیم, هو الاول والآخر والظاہر والباطن, وہ میرا خالق اور مالک, میں اس کے بارے میں یہ عقیدہ رکھوں, انہو عز و جل فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ رب کل شئین و ملیکہ, وہ ہر چیز کا رب ہے, لا الہ الا ہو اس کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے, ولا رب غیرہ اس کے علاوہ کوئی رب نہیں ہے, وانہو جل و علا موصوف بکل کمال, وہ صفتیں جو میرے اللہ کی ذات کے لائق ہیں وہ اسی کو ہی سزاوار ہیں, وہ اسی کو کمال ہیں. میرا اللہ ہر نقص سے پاک ہے, ہر عیب سے پاک ہے. اور اسی طرح میں اللہ کی ربوبیت پر ایمان لاتا ہوں, اس کی الوہیت پر ایمان لاتا ہوں, اور میں یہ اعلان کرتا ہوں کہ اس کے علاوہ اور کوئی معبود برحق نہیں ہے. کبھی یہ اللہ کی محبت میں آ کر, کبھی اللہ کو یہ سارے اللہ کے ناموں کے واسطے دے کر پکاریں تو صحیح, اس کا حق ادا کرنے کی سعی تو کریں, ادا نہیں کر سکتے, ٹرائی تو کریں نا, کوشش تو کریں. اے میرے مالک, تو آسمانوں زمینوں کو پیدا کرنے والا ہے, ہر چیز کا تو خالق اور مالک ہے, میں بھی تیرا بندہ ہوں, تیرے بندے کا بندہ ہوں, تیری بندی کا بندہ ہوں, تو میں اللہ تیری عبادت کا اعلان کرتا ہوں کہ تیرے علاوہ میں کسی کی عبادت نہیں کروں گا, نہ کسی کے در پہ جاؤں گا, نہ کسی کے گھر پہ جاؤں گا. اللہ, فرشتوں پر ایمان کا مطلب کیا ہے؟ کہ جو فرشتے ہیں وہ اللہ کی مخلوق ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے, وہ اللہ کے اشرف مخلوق میں سے ہیں, عباد المکرمون ہیں, اللہ تعالیٰ نے انہیں نور سے پیدا کیا, جس طرح اللہ نے انسان کو مٹی سے پیدا کیا, جنوں کو آگ سے پیدا کیا, اور اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی ڈیوٹیاں لگائی ہیں, کوئی بندوں کی حفاظت پر ہیں, کوئی نامہ اعمال لکھتے ہیں, کوئی جنتوں پر مقرر ہیں, کوئی جہنم پر مقرر ہیں, کوئی اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں, اور ان فرشتوں میں اللہ کے کئی خاص فرشتے ہیں, جیسے جبرائیل ہے, میکائیل ہے, اسرافیل ہے وغیرہ. اللہ کی کتابوں پر ایمان کا مطلب کیا ہے؟ کہ اللہ نے آسمانوں سے جتنی کتابیں اتاری وہ ساری برحق, لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی پر جو قرآن اتارا, یہ جو قرآن ہے یہ اب ان ساری کتابوں کا نگران ہے. ہوا اعظم هذه الكتب والمهيمن عليها والناسخ لجميع شرائعها واحكامها, اس نے باقی تمام شریعتوں کو, تمام احکام کو منسوخ کر کے اب قرآن کا سکہ چلے گا. اور ایک مسلمان کا قرآن پر کس طرح ایمان ہونا چاہیے؟ یہ وہ کتاب ہے جو میرے اللہ نے نازل کی ہے, اس کو میں پڑھوں گا تو دنیا اور آخرت کی بھلائیاں مجھے مل جائیں گی, مجھ سے دنیا اور آخرت کی خیر برکت آ جائے گی, اگر میں اس سے منہ موڑوں گا تو دنیا اور آخرت کی تباہی میرا مقدر بن جائے گی. اور چوتھی بات, الایمان بالرسالہ, رسولوں پر ایمان کا مطلب کیا ہے؟ رسولوں پر ایمان کا مطلب یہ ہے کہ بندہ یہ اعلان کرے کہ میں اللہ کے رسولوں پر ایمان لاتا ہوں, بے شک اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں کو انسانوں میں سے منتخب کیا, اور ان کو پھر اللہ نے اپنی نبوت اور رسالت کے منصب پر فائز کر دیا, پھر ان کی طرف اللہ نے وحی بھیجی, پھر ان کو اللہ نے معجزات عطا کیے, اور اللہ نے ان نبیوں کی یہ ڈیوٹی لگائی, لیخرج الناس من الظلمات الى النور, تاکہ وہ لوگوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے کر آئیں. اور انہی نبیوں میں سے نبی جو تھے بشر تھے, زمین پر چلتے تھے, ان کو بخار بھی ہوتا تھا, کھاتے بھی تھے, پیتے بھی تھے, ٹھیک بھی ہوتے تھے, اور ان نبیوں میں فوت بھی ہوئے, اور اللہ نے ان نبیوں کو زندہ بھی کیا, اور ان تمام نبیوں میں سب سے اعلیٰ اور افضل بلا استثناء میرے اور آپ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں. اور میرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ نے عزت دی,
जो मुकाम और मर्तबा दिया। अल्लाह ने मेरे नबी को चुना किनाना से, और किनाना को औलाद इस्माईल से, और वहाँ से अल्लाह ने चुना कुरैश को किनाना से, और अल्लाह सुबहान व तआला ने फिर बनी हाशिम से, कुरैश को बनी हाशिम से, और वहाँ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चुना। अल्लाहु अकबर। और फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो कुरैश से हैं, कुरैश अरब से हैं, अरब औलाद इस्माईल में से हैं। वअला नबीना अफजलुस्सलाति वस्सलाम, मेरे नबी जो हैं वो अब्दुल्ला हैं, अल्लाह के बंदे हैं, उसके रसूल हैं। अल्लाह ताला ने उन्हें तमाम इंसानों की तरफ, तमाम गोरों चिट्टों कालों की तरफ अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा। आपकी नबूवत पर नबूवत का दरवाजा बंद, आपकी रिसालत पर रिसालत का दरवाजा बंद। फला नबी अबादा, आपके बाद कोई नबी नहीं है, आपके बाद कोई रसूल नहीं है। अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं। अल्लाह ने अपने नबी को मोजज़ात अता किए, आपकी उम्मत को तमाम उम्मतों पर फजीलत अता की। फ़रज़ महब्बतहु, हम पर हमारे नबी की मोहब्बत फ़र्ज़ है। वह जब अताअतहु, और आपकी इताअत हमारे ऊपर वाजिब है, और आपकी फरमाबरदारी हम पर लाजिम है। और वो खसाइस, वो एजाजात, वो मोजज़ात, वो अल्लाह ताला ने जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किए, हमारा उन पर ईमान भी है, हम उनको मानते भी हैं, वो वसीला है, वो कौसर है, वो हौज है, वो मकाम महमूद है। इसी तरह हमें आखिरत पर ईमान लाना चाहिए, एक दिन हमें अल्लाह की बारगाह में पेश होना है। इसी तरह हमें अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान रखना चाहिए कि जो कुछ होता है वो अल्लाह की तरफ से होता है, जो करता है वो अल्लाह करता है, और अल्लाह जो करता है वो बिल्कुल ठीक करता है। इसके साथ ही मैं अपने आज के इस सबक को हम ख़त्म करते हैं, अपना सबक अपने इख्तिताम को पहुँचा है। सिर्फ आपकी खिदमत में गुजारिश करनी है, हमारा मालिक, हमारा खालिक, हमारा राजिक, हमारा दाता, हमारा पालने वाला, हमारा परवरदिगार, हमारी मुश्किलों को हल करने वाला वो एक अल्लाह है। हम उसकी बंदगी के लिए अपने आप को खपा दें, हम उसकी बंदगी के लिए अपने आप को लगा दें, हम उसकी इबादत के लिए अपने आप को लगा दें। जब हम ये कर लेंगे, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। एक छोटा सा वाक्य आपकी समातों की नज़र करना चाहते हैं। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला कहते हैं, ये जो अल्लाह के ऊपर यकीन करना है ना, ये जो अल्लाह का हक अदा करना है ना, ये बड़ी कीमती चीज है। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला एक दफा मदीना के बाहर सहरा में अपने दोस्तों के साथ बैठे खाना तनावल फरमा रहे थे। वहां से एक चरवाहा गुजरा, आपने उस चरवाहे को कहा इस तरह करो, आ जाओ खाना खा लो। उसने कहा जी मेरा रोजा है। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला बड़े हैरान हुए कि सख्त गर्मी है और ये बकरियां चरा रहा है, ऊपर इसने रोजा रखा हुआ है। कहा थोड़ा इसका इम्तिहान लेते हैं, इसको चेक करते हैं। कहा अल्लाह के बंदे इस तरह करो, इन बकरियों में से एक बकरी हमें बेच दो, हम तुम्हें पैसे देंगे और गोश्त भी देंगे, तुम गोश्त शाम को इफ्तारी में जाकर खा लेना। उसने कहा जनाब ये बकरियां मेरी नहीं है, मेरे मालिक की है, उसकी परमिशन के बगैर मैं कोई काम नहीं करता। अल्लाह अकबर। उन्होंने कहा यार इतनी बकरियां हैं, एक हमें बेच दे, अपने मालिक को कह देना कि बकरियों में से एक बकरी को भेड़िया खा गया था। अल्लाह अकबर। उस चरवाहे ने जो आगे से जवाब दिया, जब बंदा अल्लाह के हक से वाकिफ हो जाता है ना, फिर ऐसे ही जवाब देता है। उसने कहा मैं अगर अपने मालिक को ऐसे कह दूंगा तो मुझे बताओ फाइन अल्लाह, और फिर मेरा अल्लाह कहाँ है? क्या अल्लाह नहीं देख रहा इस बात को? क्या अल्लाह को मैंने जवाब नहीं देना? क्या मैंने अल्लाह को, अल्लाह ने पूछना नहीं है इस बारे में? क्या मैंने अल्लाह की बारगाह में पेश नहीं होना है? कहा फाइन अल्लाह। उसका ये जवाब था, सुनने वाले अब्दुल्ला बिन उमर थे, सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला नो ये जवाब सुनकर मदीना की तरफ जाते हैं, उस चरवाहे के मालिक का पता करते हैं और उसको जाकर कहते हैं अल्लाह के बंदे ये जो तुम्हारा चरवाहा है, ये जो इसकी बकरियां हैं, मैं चाहता हूं कि ये सारी बकरियां तो मुझे बेच दे। उन्होंने कहा ये तो बड़ी महंगी है। कहा जितनी भी महंगी है मुझे बेच दे। कहा ठीक है, सौदा हो गया। जब बकरियां खरीद ली तो कहा अब इस तरह कर, वो जो बकरियों का चरवाहा है वो भी मुझे दे दे। उन्होंने कहा वो बड़ा काम का आदमी है। कहा हाँ इसलिए कह रहा हूं, वो भी मुझे दे दे। उसकी भी कीमत अदा कर दी और उसको बुलाया। जब वो सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर के पास आए और सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर ने कहा अल्लाह के बंदे आज के बाद तू आजाद है और ये सारी बकरियां तेरी हैं। वो आगे से कहने लगा जी क्यों? तो पता है अब्दुल्ला बिन उमर ने क्या कहा?
फाइन अल्लाह, और तेरा वो जुमला जो तूने अल्लाह के बारे में बोला, जो तूने अल्लाह की तौहीद का नारा बुलंद किया कि तूने मुझे ये सिखा दिया अल्लाह पर भरोसा क्या होता है, अल्लाह पर तवक्कल क्या होता है, अल्लाह को रब मानना क्या होता है, फाइन अल्लाह फाइन अल्लाह फाइन अल्लाह। आइए रमजान की इन बाबरकत घड़ियों में जब हमारा अल्लाह ये देख रहा है और अल्लाह सुभान व तआला के फरिश्ते नोट कर रहे हैं, मेरे मौला हम गुनाहों से हिजरत करते हैं, हम तेरी नाफरमानियों से तौबा करते हैं, हम तेरी मोहब्बत में आना चाहते हैं, तेरी इबादत के लिए अपने आप को खपाना चाहते हैं। ए रहीम अल्लाह, ए करीम अल्लाह, हम पर अपना करम, अपना फजल, अपनी रहमत, अपना जूद और करम नाजिल फरमा दे। ये सबक इख्तिताम करने से पहले कुछ दुआएं हैं। एक हमें लिखी हुई दुआ मौसूल हुई है कि एक सहाफी हैं शाहिद अली फारूक साहब, वो और उन समेत उनके इदारे के और सहाफ़ी और स्टाफ जो हैं वो इस मौज़ी वबा कोरोना का शिकार हो गए हैं, उनके लिए ख़ुसूसी तौर पर दुआ करें और सब लोगों के लिए जो भी इस वबा का शिकार हैं उन सब के लिए दुआ करें कि अल्लाह सुबहान व तआला उन सब को इस मौज़ी मरज से निजात अता फरमाए। और हम में से कोई बीमार है, हमारा कोई बीमार है, हमारे दोस्त अहबाब में से कोई बीमार है, जिन्होंने भी दुआ के लिए कहा, अपनी जायज़ हाजात के लिए कहा, सब के लिए हम अल्लाह सुबहान व तआला की बारगाह में दुआ करते हैं। ए रहीम अल्लाह, ए करीम अल्लाह, हम पर अपना रहम और करम फरमा, हमारे बीमारों को शिफाए कामिल आजल अता फरमा, हमारे मोहताजों को गनी कर दे, हमारे फकीरों को सखी कर दे। या अल्लाह हम पर, हमारे वालदैन पर, हमारे असातिज़ा किराम पर अपनी रहमतों और बरकतों का नज़ूल फरमा, हमें ये दुनिया भी हमारी बेहतर कर दे, हमारी अगली दुनिया भी बेहतर फरमा देना। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता अय्युन व जअलना लिल्मुत्तकीन إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.